तो कैसे हैं आप लोग? ये मैं नहीं बोलूँगा क्योंकि ये कैरी मिनाती बोलता है। सो वेलकम एवरीवन टू Makimus.com's वीडियो यूट्यूब चैनल। एज दिस इज़ आर फर्स्ट वीडियो ऑन आर चैनल, लेट मी गिव यू अ ब्रीफ एंड क्विक इंट्रो अबाउट माई कंपनी एंड माई सेल्फ। वैसे जल्दी से सुन लो भाई सब लोग, बिकॉज वीडियो विल गेट लॉन्गर एंड विल स्टार्ट गेटिंग बोर्ड। सो Makimus डिज़ाइंस, दैट इज़ Makimus.com, इज़ एन ऑनलाइन ई कॉमर्स वेबसाइट इन इंडिया। You can shop various products, so it would be better if you check it out yourself. And I am Kumar with V in Kumar, not W. You can call me anything, bhai, bhaiya, sir, whatever you want to call me. Another thing is that we will be uploading various videos related to current affairs, general studies, and many other things that you might find helpful for the preparation of civil services examinations, bank examinations, any other competitive examinations. So, if you are into government service exams or any competitive exams, you might find our videos really helpful and you might like to subscribe to our channel as well. देखो मैं बहुत videos देखता हूँ, हजारों videos देखता हूँ, but किसी को subscribe नहीं करता हूँ. That's evil me. But that's the choice of me and not the choice of my company. So, अगर आपका दिल करे तो please subscribe करना. We will try to be as helpful as possible. By the way, videos on this channel will deal with multiple topics and will not only cover the videos related to civil services exams or examination preparations. So, we might one day upload a video related to summary of India's struggle for independence, part 1. Maybe another day we will upload most important biotechnology keywords. Another day we might upload top 10 places to visit this summer, and our creative head sings a lot. So, she might upload a video in which she's singing a song, funny song. So, subscribe karoge, tumhara hi fayda hoga. Nuksan kuch nahi. So, it's up to you. Okay, now let's tackle our topic of the video, that is the most important convention, protocol, etc., etc., that may come in any civil services examination, whether it's state or UPSC. By the way, look at the screen right now. देखो स्क्रीन में बीच बीच में कुछ ऐसी चीज़ें आ जाएंगी जिससे आप बहुत कुछ सीख सकते हैं. लाइक राइट नाउ वी हैव अ क्वेश्चन सेइंग व्हाट इज़ द फुल फॉर्म ऑफ ईटीसी. मोस्ट ऑफ द टाइम वी से इट्स एक्सेट्रा और एक्सेट्रा, बट द करेक्ट प्रोनंसिएशन फॉर ईटीसी इज एटसेट्रा. द फुल फॉर्म ऑफ ईटीसी इज एटसेट्रा. ऑलराइट, इट्स नॉट एक्सेट्रा. तो ध्यान देते रहना स्क्रीन पर भी. ओके नाउ सो लेट्स बिगिन. द लिस्ट विल बी क्रोनोलॉजिकल, मतलब पुराने ज़माने से नए ज़माने की ओर. ठीक है, क्रोनोलॉजिकल, पहले पुराना फिर नया. ओके तो एक और चीज़ की एक क्वेश्चन तो वैसे इनमें से आ ही जाता है प्रीलिम्स में, मतलब यूपीएससी के प्रीलिम्स में यू गेट एट लीस्ट वन क्वेश्चन फ्रॉम दीज थिंग्स. अगर नहीं आता है तो मेंस में इफ़ यू कोट दीज कन्वेंशंस और प्रोटोकॉल्स इन योर आंसर टू सब्सटेंशिएट, आपका जो आंसर का स्ट्रांगनेस है, जो पावर है, जो मार्क्स गेटिंग एबिलिटी है, वो बढ़ जाती है. तो प्लीज़ कुछ पढ़िए लेकिन अच्छे से पढ़िए. इसे आप मेंस के आंसर में भी लिख सकते हैं एज वेल एज आप प्रीलिम्स के लिए तो तैयारी कर ही रहे हैं, तो प्रीलिम्स में एक ना एक क्वेश्चन आ ही जाता है. ऑलराइट, सो लेट्स बिगिन. सो द फर्स्ट वन इज़ वॉरशॉ कन्वेंशन. वॉरशॉ कन्वेंशन विच वॉज साइंड इन 1929 एंड इट केम इन टू इफेक्ट इन 1933. As you can see, I have written importance 10 out of 100. That means it is not very important from the examination point of view, but you should know that it deals with international luggage carriage in flights. मतलब flight में luggage कितना ले जा रहे हैं, क्या ले जा रहे हैं, उससे related था ये convention. हालांकि in 1999, Montreal Convention amended a lot of provisions of it. So Montreal Convention is much more important rather than Warsaw Convention, but you should know. All right. By the way, Warsaw कहाँ का capital है? Warsaw is the capital of which country? Do you know? It's of Poland. All right. Poland. याद रखना, मैं बाद में पूछूंगा. Okay. Now let's move on to the second one. Second one is Chicago Convention on International Civil Aviation, which was signed in 1944. देखिए इसके पहले वाला लगेज के बारे में डील कर रहा था कि लगेज कौन सा रहेगा, कितना रहेगा, बट दिस वन डील्स विद रूल्स कि जो इंटरनेशनल एयर ट्रेवल के टाइम फॉलो किए जाएंगे. फ्लाइट्स का, पायलट्स का सारे रूल्स जो डिसाइड किए गए थे वो इसी में किए गए थे. इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट इस कन्वेंशन का ये है
कि इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन दैट इज़ ऑल्सो कॉल्ड ICAO वॉज फॉर्म्ड ड्यूरिंग दिस कन्वेंशन इट्सेल्फ. इसका हेडक्वार्टर मॉन्ट्रियल कैनेडा में. मॉन्ट्रियल इज़ नॉट द कैपिटल ऑफ कैनेडा बाय द वे. ओटवा इज़ द कैपिटल ऑफ कैनेडा. ओटवा OTTAWA ओटवा. ओटावा नहीं कहते उसे, ओटवा कहते हैं. एंड कनाडा नहीं कहते कैनेडा को, कैनेडा कहते हैं. ऑलराइट, तो इसका जो फॉर्मेशन डेट है वो 1947 का ICAO का. एंड इट वॉज फॉर्म्ड एज एन स्पेशलाइज्ड यूनाइटेड नेशंस एजेंसी. देखिए 1944 में UN था नहीं, उस समय लीग ऑफ नेशंस था. लीग ऑफ नेशन के बाद UN आया और इस समय 1947 में UN था, इसलिए यूनाइटेड नेशन का स्पेशलाइज्ड एजेंसी के रूप में इसका फॉर्मेशन हुआ था. ओके, टू रीड मोर अबाउट UN एंड लीग ऑफ नेशंस यू कैन रीड नॉर्मल लॉ, बहुत अच्छी बुक है फॉर मॉडर्न हिस्ट्री. आई थिंक फॉर मेंस आंसर राइटिंग नॉर्मल लॉ विल सफाइस. ऑलराइट, एज फ्रॉम द एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू इस कन्वेंशन की बहुत ज़्यादा खास इंपॉर्टेंस नहीं है, बट आपको पता ज़रूर होना चाहिए, तो यू शुड नो. ऑलराइट, ओके, नाउ लेट्स मूव ऑन टू द थर्ड वन. ICRW ऑल्सो कॉल्ड इंटरनेशनल कन्वेंशन फॉर द रेगुलेशन ऑफ वेलिंग. इट वॉज साइंड 1 year बिफोर इंडिया गॉट इंडिपेंडेंस एंड इट केम इन टू इफेक्ट 1 year आफ्टर इंडिया गॉट इंडिपेंडेंस. तो 1946 में साइन हुआ और 1948 में इसको इफेक्ट मिला. ओके, तो इसको वेल्स की इंक्रीज हो रही थी पोचिंग और हंटिंग, जो इलीगल हंटिंग थी उनके ऑयल मीट और स्किन उनके बोन्स के लिए, उससे वेल्स को बचाने के लिए इसको लाया गया था. ऑलराइट, इसमें इंटरनेशनल वेलिंग कमीशन का भी फॉर्मेशन हुआ था जिसकी इंडिया 1981 में पार्ट बनी, बट इंडिया ने पहले भी बहुत स्टेप ले लिए थे सेटेशियन स्पीसीज को बचाने के लिए. सेटेशियन स्पीसीज आर द स्पीसीज ऑफ मरीन एनिमल्स हु आर मैमल. मरीन मैमल्स को सेटेशियन कहते हैं. ऑलराइट, इंडिया ने स्केड्यूल 1 में रखा था वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट ऑफ 1972 के ऑल द सेटेशियन स्पीसीज को, तो हाईएस्ट डिग्री ऑफ प्रोटेक्शन पहले ही दे दिया था इंडिया ने. ICRW के अंडर दे आर टू मोर थिंग्स दैट यू नीड टू रिमेंबर. दे आर टू सेंचुरीज दैट वर फॉर्म्ड, इंडियन ओशन वेल सेंचुरी एंड सदर्न ओशन वेल सेंचुरी. मोर इंपॉर्टेंट इज इंडियन ओशन वेल सेंचुरी. इट वॉज प्रपोज बाय सेशेल्स. सेशेल्स इज अ स्मॉल कंट्री एंड इट वॉज प्रपोज बाय इट इन 1979 वेयर ऑल द कमर्शियल एक्टिविटीज, मतलब किसी भी प्रकार की वेल की हंटिंग और पोचिंग वहाँ नहीं हो सकती थी, उसे बैन कर दिया गया था. किसी भी कारण, कोई भी कमर्शियल रीजन हो, लेकिन उसे बैन किया गया था उस एरिया में. तो देखिए, ग्लोबल वार्मिंग और एनवायरनमेंट डिग्रेडेशन इतना ज़्यादा बढ़ चुका है कि कहीं ना कहीं कोई ना कोई क्वेश्चन आ ही जाएगा किसी ना किसी जगह पर. तो उसमें अगर आप इस कन्वेंशन को कोट करते हैं तो आपके आंसर को ज़्यादा मार्क्स मिलने की उम्मीद हो जाती है. ओके, द नेक्स्ट वन इज़ वियना कन्वेंशन ऑन डिप्लोमेटिक रिलेशंस ऑफ 1961. सी, रिमेंबर इट्स वियना कन्वेंशन ऑफ 1961 बिकॉज दे आर डिफरेंट वियना कन्वेंशंस. डू नॉट गेट कन्फ्यूज. दिस वियना कन्वेंशन ऑफ 1961 डील्स विद द डिप्लोमेटिक रिलेशंस. तो लेट्स से अगर कोई बाहर का डिप्लोमेट इंडिया में आता है तो उसे किसी भी प्रकार का हैरेसमेंट ना फेस करने को मिले, किसी भी तरीके की ज़बरदस्ती उससे ना कराई जाए, उसके लिए सारे रूल्स एंड रेगुलेशन बनाए गए थे वियना कन्वेंशन में. बट देखिए, इसके प्रोज एंड कॉन्स, इसका नेगेटिव साइड भी है, क्योंकि देखिए कोई फ़ायदा भी उठा सकता है उस इम्यूनिटी का, उससे जो हैरेसमेंट से बचाया गया है उसका कोई फ़ायदा भी उठा सकता है. लेट्स से कोई बाहर से आता है हमारे देश में और वो यहाँ पे क्राइम करता है, ही विल नॉट गेट द पनिशमेंट फॉर द क्राइम बिकॉज ऑफ वियना कन्वेंशन. ही इज़ फ्री टू मूव बिकॉज जस्ट बिकॉज ही इज़ अ डिप्लोमैट. Then too, he commits a crime in India and he is free to move on to his own country because of the rules and regulation of the Vienna Convention. So, iske pros and cons hain. So, you can write, you can point out this point in any answer related to abuse of immunity. Immunity ka fayda uthane wale kisi bhi prakar ke answer mein aap is convention ko quote kar sakte hain. Alright. ओके, द नेक्स्ट वन इज़ टोक्यो कन्वेंशन ऑफ 1963. वैसे इसकी बहुत खास इंपॉर्टेंस नहीं है, बट यू शुड नो. ऑलराइट, इसके अंडर यही कहा गया था कि कोई भी ऐसा एक्ट नहीं करना चाहिए जिससे किसी भी पैसेंजर, फ्लाइट में बैठे हुए पैसेंजर की सेफ्टी पर असर पड़े, और अगर कोई करता है तो उसके लिए क्या पनिशमेंट होगी, वो सारे चीज़ें इसमें लिस्ट की गई थी. दो इट्स नॉट वेरी इंपॉर्टेंट, यू मस्ट नो. वैसे टेल मी व्हाट्स द कैपिटल ऑफ पोलैंड. याद है शुरू में मैंने बताया था, वैसे द कैपिटल ऑफ पोलैंड इज़ वॉर्सो.
वॉर्सो कन्वेंशन किस चीज़ से डील करता है? वॉर्सो कन्वेंशन डील्स विथ द लगेज दैट कैन बी टेकन ऑन टू द फ्लाइट. ऑलराइट, किसी और कन्वेंशन में कुछ अमेंडमेंट भी हुआ था उसका, मॉन्ट्रियल कन्वेंशन ऑफ 1999, याद रखिएगा. ठीक है, ओके. नेक्स्ट वन इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, यू मस्ट बी नोइंग दिस. इफ यू डोंट नो, यू मस्ट नो. ऑलराइट, रामसा कन्वेंशन ऑफ 1971 विच केम इन टू इफेक्ट इन 1975. इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कन्वेंशन. पहली चीज़ डेट से याद कीजिए. हाउ टू रिमेंबर द डेट? मैंने जैसे याद किया मैं बता देता हूँ. इंडियन वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट वॉज पास इन 1972. उसके एक साल पहले ये हुआ था 1971 में रामसा कन्वेंशन. एंड आफ्टर थ्री ईयर्स ऑफ इंडियन वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट दैट इज़ इन 1975 इसे अडॉप्ट किया गया था. ऑलराइट, इसके कीवर्ड्स कुछ ऐसे हैं. ये इंटर गवर्नमेंटल ट्रीटी है. इंटर गवर्नमेंटल मतलब कई देशों के गवर्नमेंट मिलके इस ट्रीटी को साइन किया गया था. इसमें नेशनल एक्शन की बात कही गई थी, नेशनल लेवल पे स्टेप्स लेने की बात कही गई थी, प्लस स्टेप्स से क्या फ़ायदा मिला और क्या फ़ायदा नहीं मिला उसको इंटरनेशनल लेवल पे कोऑपरेट करते हुए शेयरिंग की भी बात की गई थी उस डेटा को. सो नेशनल एक्शन वॉज इज़ वन ऑफ द कीवर्ड एंड इंटरनेशनल कोऑपरेशन इज़ अनदर कीवर्ड. और इसमें सिर्फ वेटलैंड के प्रोटेक्शन की ही बात नहीं की गई थी बल्कि वेटलैंड के साथ साथ उनके रिसोर्सेज के प्रोटेक्शन की भी बात की गई थी. लाइक से वेटलैंड के रिसोर्सेज, मान लीजिए मैंग्रोव उगता है वेटलैंड में, तो उसके प्रोटेक्शन की भी बात की गई है रामसा कन्वेंशन में. इसको कन्वेंशन ऑन वेटलैंड्स भी कहते हैं. वर्ल्ड वेटलैंड डे 2 फरवरी को मनाया जाता है हर साल, क्योंकि 2 फरवरी 1971 रामसा कन्वेंशन टुक प्लेस. ऑलराइट, इंडिया हैज़ 26 रामसा साइट्स एंड 2 ऑफ देम आर इंक्लूडेड इन द मॉन्ट्रियल रिकॉर्ड. व्हाट इज मॉन्ट्रियल रिकॉर्ड नाउ? सी, मॉन्ट्रियल रिकॉर्ड एक लिस्ट है उन रामसा साइट्स की जहाँ पे चेंजेस आ रहे हैं, बहुत ज़्यादा एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन जहाँ पे हो रहा है या हो चुका है, जहाँ पे बहुत ज़्यादा चेंजेस आए हैं. अब वो ह्यूमन के एक्शंस के कारण हो या नेचुरल कॉजेज से हो वो मैटर नहीं करता, लेकिन जहाँ चेंजेस आ रहे हैं उनको मॉन्ट्रियल रिकॉर्ड में इंक्लूड किया गया. इंडिया के 2 वेटलैंड साइट्स को इंक्लूड किया गया. वन इज़ क्योलादियो नेशनल पार्क एंड द अदर वन इज़ लोकतक लेक. सी, द लोकतक लेक में बहुत ज़्यादा चेंजेस हैं. लोकतक लेक में सांगई डियर पाई जाती है, ब्रो एंटलर डियर, एंडेमिक स्पीसीज वहीं पाई जाती है और कहीं पाई नहीं जाती, तो उसके बारे में पढ़िएगा. SANGAI सांगई डियर, ब्रो एंटलर डियर भी कहते हैं उसे, तो उसके बारे में थोड़ा विकिपीडिया पर सर्च कीजिएगा. एंडेंजर्ड स्पीसीज है, इस समय IUCN के रेड लिस्ट में. मॉन्ट्रियक्स रिकॉर्ड हो गया, इसमें इंपॉर्टेंट 26 रामसार साइट्स हो गए, 2 मॉन्ट्रियक्स रिकॉर्ड हैं आपके इंडिया के, इंटर गवर्नमेंटल ट्रीटी है, नेशनल एक्शन की भी बात की गई है, इंटरनेशनल कोऑपरेशन की भी बात की गई है, प्लस वेटलैंड के और वेटलैंड के रिसोर्सेज के प्रोटेक्शन दोनों की बात की गई है. इसका इंपॉर्टेंस बहुत है, आप किसी भी आंसर में इसको प्लीज़ कोट जरूर करें अच्छे मार्क्स पाने के लिए. सिर्फ इसी से अच्छे मार्क्स नहीं मिलेंगे, बट यस, इट इज़ अ सॉलिड कंसेप्ट that you need to put on in an answer to show that you know something of a good level. All right, so please डाल दीजिएगा. So the next one is World Heritage Convention of 1972. It was adopted by UNESCO, a United Nations agency. It was adopted by UNESCO. It has a list of World Heritage sites. All right. These World Heritage Sites are divided into 2 types, the Cultural Heritage List and Natural Heritage List. So, 2 तरीके की list हैं, list बनाई गई World Heritage Convention के according. एक थी Cultural विरासत की और एक है Natural विरासत की. तो इंडिया में 36 World Heritage Sites हैं और latest जो था वो अहमदाबाद बना पिछले साल 2017 में. अहमदाबाद कल्चरल हेरिटेज लिस्ट में इंक्लूड किया गया था. अहमदाबाद इज़ द फर्स्ट इंडियन सिटी टू बी लिस्टेड इन द हेरिटेज सिटी लिस्ट, हेरिटेज सिटी लिस्ट ऑफ यूनेस्को. ऑल्सो इंडिया की कोई भी सिटी हेरिटेज सिटी लिस्ट में अभी तक जगह नहीं बना पाई थी, अहमदाबाद ने पिछले साल बनाया. ठीक है, इट्स एन एवरेज कन्वेंशन विच माइट और माइट नॉट कम इन द एग्जाम्स, बट अहमदाबाद वाला क्वेश्चन आ सकता है अगले 2 साल में, प्रीलिम्स में एटलीस्ट आ सकता है. नेक्स्ट वन इज़ स्टॉकहोम कॉन्फ्रेंस ऑफ 1972. सी, 1972 में ही यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट वाला कन्वेंशन भी हुआ था, प्लस 1972 में इंडियन वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट भी हुआ था. नाउ स्टॉकहोम कॉन्फ्रेंस भी 1972 में हुआ था. इसके अंडर 26 प्रिंसिपल्स बनाए गए थे
जिससे एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट और इम्प्रूव किया जा सके. ऑलराइट, 26 प्रिंसिपल्स, रिमेंबर 26, दे आर 26 रामसार साइट्स इन इंडिया. ठीक है, तो याद रखिएगा दोनों चीज़ें. वेल, पहला ऐसा कॉन्फ्रेंस था जो कि एनवायरनमेंट से रिलेटेड हुआ था. उसके पहले ऐसा कुछ कॉन्फ्रेंस हुआ नहीं था, ये पहला ऐसा कॉन्फ्रेंस था. ठीक है, और इसको कभी भी स्टॉकहोम कन्वेंशन से मत कन्फ्यूज़ कीजिएगा. स्टॉकहोम कन्वेंशन इज समथिंग एल्स, आई विल डिस्कस दैट लेटर और इन द नेक्स्ट वीडियो. बट स्टॉकहोम कन्वेंशन बिल्कुल अलग चीज़ है. इट इज़ स्टॉकहोम कॉन्फ्रेंस जिसमें 26 प्रिंसिपल्स बनाए गए थे प्रोटेक्शन और इम्प्रूवमेंट एनवायरनमेंट के. ठीक है, और नैरोबी डिक्लेरेशन इस चीज़ को रीअफर्म किया था बाद में. नैरोबी डिक्लेरेशन बाद में हुआ था, उसने इस चीज़ के मैंडेट को कहा कि अभी भी वो माना जाएगा. ऑलराइट, नैरोबी डिक्लेरेशन. अब नैरोबी डिक्लेरेशन को नैरोबी कन्वेंशन से प्लीज़ कन्फ्यूज मत कीजिएगा, दोनों बिल्कुल अलग चीज़ें. इसकी इंपॉर्टेंस है भी और नहीं भी है. अगर आप प्रोटेक्शन कहीं वाइल्ड लाइफ के प्रोटेक्शन, एनवायरनमेंट के प्रोटेक्शन की बात कर रहे हैं, तो आप इसको कोट ज़रूर कर सकते हैं कि सिंस 1972 वी हैव बीन टेकिंग स्टेप्स टू प्रोटेक्ट आर एनवायरनमेंट. द प्रॉब्लम हैज़ ऑलवेज बीन द एफिशिएंसी इन इम्प्लीमेंटिंग द ऑर्डर. वी हैव बीन टेकिंग स्टेप्स बट इम्प्लीमेंटेशन में दिक्कत हो जाती है, तो क्या किया जा सकता है. आप ऐसा लिख सकते हैं. ऑलराइट, अच्छा, यहाँ बात हो रही है स्टॉकहोम कॉन्फ्रेंस की और नैरोबी डिक्लेरेशन की, तो बताइए स्टॉकहोम किस कंट्री का कैपिटल है. स्टॉकहोम इज़ द कैपिटल ऑफ विच कंट्री. एंड बाय द वे, नैरोबी इज़ द कैपिटल ऑफ विच कंट्री. चलिए, स्टॉकहोम इज़ द कैपिटल ऑफ स्वीडन एंड नैरोबी इज़ द कैपिटल ऑफ केन्या. स्वीडन इज़ एन स्कैंडिनेवियन कंट्री ऑफ यूरोप, इन यूरोप. एंड केन्या इज़ अ कंट्री टूवर्ड्स ईस्टर्न साइड ऑफ अफ्रीका, अफ्रीकन कॉन्टिनेंट. ऑलराइट, तो स्वीडन स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ का जो ग्रुप है उसका एक पार्ट है. इस स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ में तीन कंट्रीज़ प्योर फॉर्म में मानी जाती हैं, वो हैं स्वीडन, डेनमार्क और नॉर्वे. स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ वो कंट्रीज़ हैं जिनका जो हेरिटेज रहा है, मतलब विरासत रही है, वो एथनिक और कल्चरल लेवल पे नॉर्थ जर्मेनिक रही हो. ऑलराइट, तो आप ये जान सकते हैं, ये आपको पता है तो अच्छा है. ओके, द नेक्स्ट वन इज़ रियली वेरी इंपॉर्टेंट, आपने शायद सुना भी हो, वॉशिंगटन कन्वेंशन, और जिसको हम कन्वेंशन ऑन इंटरनेशनल ट्रेड इन एंडेंजर्ड स्पेशीज ऑफ वाइल्ड फ्लोरा एंड फौना भी कहते हैं. इसका शॉर्ट फॉर्म ज़्यादा फेमस है, साइट्स. इट वॉज साइंड इन 1973 एंड इट केम इनटू इफेक्ट इन 1975. देखिए, इसके अंडर दो पॉइंट रखे गए थे. एक, पोचिंग या इलीगल हंटिंग को कम कैसे किया जाए या स्टॉप कैसे किया जाए, और दूसरा पॉइंट ये था कि जो स्मगलिंग होती थी फ्लोरा एंड फौना की, दैट इज स्मगलिंग होती थी प्लांट्स या एनिमल्स की एक जगह से दूसरे जगह, उसको इंटरनेशनल मार्केट टोटली बंद करके कैसे हम उसे रोक सकते थे. तो यहाँ पे दो पॉइंट हुआ, एक पोचिंग को रोकना और एक स्मगलिंग को रोकना लिविंग ऑर्गेनिजम्स की, लिविंग वाइल्ड फ्लोरा एंड फौना की. तो इसके अंदर दो पॉइंट आते हैं, और इसको ड्राफ्ट किया था IUCN ने, मेंबर्स ऑफ IUCN ने. IUCN क्या है? इट इज़ इंटरनेशनल यूनियन फॉर कंजर्वेशन ऑफ नेचर. उसका फुल फॉर्म है IUCN. एक ऑर्गेनाइजेशन है जो कि नेचर के कंजर्वेशन के लिए काम करता है, और नेचर के रिसोर्सेज का कैसे सस्टेनेबल तौर पे यूज़ किया जा सकता है एफिशिएंसी से, उसको डिसाइड करने में मदद करता है, उसके लिए पॉलिसीज लाता है, उसके लिए हेल्प करता है. ठीक है, इसका फॉर्मेशन 1948 में हुआ था, प्लस इसका जो हेडक्वार्टर है वो ग्लैंड में है, स्विट्ज़रलैंड में. ऑलराइट, तो उसने इस कन्वेंशन को ड्राफ्ट किया था. आप प्लीज़ इसे वॉशिंगटन कंसेंसस से मत कन्फ्यूज़ कीजिएगा. वॉशिंगटन कंसेंसस के अंडर में 10 इकोनॉमिक पॉलिसीज लाई गई थी, जिनका यूज़ करके कोई भी डेवलपिंग कंट्री जिसकी इकोनॉमी में थोड़ी परेशानी चल रही हो उसको कैसे सुधारा जा सकता है. तो वॉशिंगटन कंसेंसस में ऐसे 10 पॉलिसीज बताई गई थी. वॉशिंगटन कंसेंसस इज़ डिफरेंट देन वॉशिंगटन कन्वेंशन. तो वॉशिंगटन कन्वेंशन की अगर इम्पोर्टेंस की बात की जाए तो इम्पॉर्टेंट बहुत है. प्रीलिम्स में भी क्वेश्चन आए थे, मुझे जहाँ तक याद है UPSC के प्रीलिम्स में 2013 में शायद क्वेश्चन एक आया था इससे रिलेटेड. और देखिए, कहीं ना कहीं इससे रिलेटेड क्वेश्चन आ सकते हैं और आते रहते हैं.
आप इसके बारे में पढ़ते रहिए, आप न्यूज़पेपर पढ़ेंगे तो कई बार इसका नाम कोट किया ही जाता है। तो इन एनी एनवायरनमेंट रिलेटेड आंसर आप इसको यूज़ कर सकते हैं, इसका नाम लिख सकते हैं, तो इट इज़ इम्पॉर्टेंट। ओके, द नेक्स्ट वन इज़ लंडन कन्वेंशन ऑफ 1972। इसके अंडर सी में या जो ओशंस में डंपिंग होती थी वेस्ट मटेरियल की, उसको स्टॉप करने की बात हुई थी। पहले लंडन कन्वेंशन में पार्शियल प्रोहिबिशन लगा था कुछ चीज़ों को फेंकने के लिए, ठीक है, कुछ चीज़ों को स्टॉप किया गया था, कुछ चीज़ें तब भी थोड़ी बहुत फेंकी जा सकती थी, डंप की जा सकती थी, और कुछ चीज़ों को अलाउंस मिली हुई थी कि आप अभी भी सी में डंप कर सकते हैं। बट इन 1996 लंडन प्रोटोकॉल, अकॉर्डिंग टू लंडन प्रोटोकॉल, लंडन कन्वेंशन को रिप्लेस किया गया और ऑलमोस्ट सभी हार्मफुल प्रोडक्ट्स को कम्प्लीटली डंप करने से मना कर दिया गया, ठीक है। तो आपको लंडन कन्वेंशन से रिलेटेड लंडन प्रोटोकॉल याद करना है, LC 72 इसको कहा जाता है, ठीक है। तो लंडन प्रोटोकॉल में सभी चीज़ों को मना कर दिया गया और लंडन कन्वेंशन में कुछ चीज़ों को मना किया जाता था। प्रीकर्सर ऑफ लंडन प्रोटोकॉल वॉज लंडन कन्वेंशन, आपको इतना याद रखना, ठीक है। तो इसको आप कहीं ना कहीं यूज़ ज़रूर कर सकते हैं आंसर में। सी, पॉल्यूशन से रिलेटेड, मरीन इकोसिस्टम से रिलेटेड कोई आंसर या ऐसे लिख रहे हैं तो आपको यूज़ करना चाहिए। देखिए, एक बात मैं बता दे रहा हूँ कि कोई 100 चीज़ें पढ़ के जाएगा तब भी आंसर में 10 ही चीज़ें लिख के आएगा, क्योंकि मेंस में आपके पास टाइम होता नहीं है बिल्कुल, आपके हाथ लगातार चलते रहते हैं, आपके पास टाइम नहीं होता है। अगर आप वहाँ 100 में से 10 चीज़ों को सॉर्ट आउट करेंगे कि क्या लिखना है क्या नहीं, तो आपका टाइम वेस्ट होगा। तो इससे ज़्यादा बेटर ये होता है कि आप 20 चीज़ें पढ़ें और 10 चीज़ें लिख के आएँ। सॉर्ट आउट करने में जितना टाइम वेस्ट करना था वो नहीं किया आपने, तो आप कम पढ़िए लेकिन उसको बहुत ही लिस्टेड वे में पढ़िए, सही ढंग से पढ़िए, सही नोट्स बनाइए, कम पढ़िए लेकिन एग्जैक्टली वही लिखने की एबिलिटी अपने अंदर रखिए, तभी आप सही चीज़ लिख पाएंगे और आपको मार्क्स भी मिलेंगे। आप ढेर सारी चीज़ें लिख देंगे आपको मार्क्स नहीं मिलेंगे, लेकिन अगर आप सही चीज़ को लिखेंगे तो आपको मार्क्स मिल जाएंगे। तो मैं तो यही कहूँगा कि आप 15 चीज़ पढ़िए उसमें से 10 चीज़ लिख के आइए, बल्कि 100 चीज़ पढ़ के 10 चीज़ लिखिए, उसमें दिक्कत भी होगी, इसमें कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। इसमें 15 चीज़ पढ़ेंगे, 10 चीज़ लिखेंगे और सही चीज़ लिखेंगे तो आपको मार्क्स बढ़िया मिलेंगे। ऑलराइट, तो लंडन कन्वेंशन एक उन्हीं सब चीज़ों में से एक चीज़ है जिसको आप पॉइंट आउट कीजिएगा अपने आंसर में कहीं ना कहीं। द नेक्स्ट वन इज़ बेंजीन कन्वेंशन ऑफ 1971 विच केम इनटू इफेक्ट इन 1973। देखिए, कोई भी क्वेश्चन आता है जिसमें वर्कर्स की सेफ्टी या लेबर राइट्स के बारे में बात की जाए तो उसमें आप ये कोट कर सकते हैं। बेंजीन कन्वेंशन के अंडर ये कहा गया था कि कोई भी इंडस्ट्री जहाँ पे बेंजीन से एक्सपोज हो रहा है वर्कर, वहाँ कैसी सेफ्टी होनी चाहिए, अप्रोप्रिएट सेफ्टी वहाँ क्या है, उसको डिसाइड करने के लिए इसे किया गया था। देखिए, बेंजीन एक कार्सिनोजेनिक सब्सटेंस है जिससे कैंसर हो सकता है अगर ज़्यादा एक्सपोज हो जाए आप। तो बेंजीन का कहाँ यूज़ होता है, बेंजीन की मदद से क्यूमीन बनता है, क्यूमीन की मदद से फिनॉल या एसीटोन बनता है, उसकी मदद से कोई भी सेल्फ एडहेसिव सब्सटेंस बनता है जैसे कि वाइनिल। देखिए, वाइनिल का वॉलपेपर होता है, आप देखते होंगे वॉलपेपर बनता है, यू कैन ऑल्सो बाय वॉलपेपर्स ऑन Makimus.com। तो देखिए, ये सारी चीज़ें बेंजीन की मदद से बनती हैं और इस इंडस्ट्री में जो वर्कर्स होते हैं उन्हें किस तरीके की सेफ्टी की ज़रूरत है वो बेंजीन कन्वेंशन में डिस्कस हुआ था। ऑलराइट, इसकी इंपॉर्टेंस एवरेज है, पता रहेगा, आप आंसर में लिख पाएंगे तो वेरी गुड। ऑलराइट, ओके, तो अगला कन्वेंशन है बार्सिलोना कन्वेंशन ऑफ 1976। इसको मैं इंक्लूड भी नहीं करने वाला था बट मैंने कर लिया क्योंकि ठीक है, सबकी इम्पोर्टेंस होती है। देखिए, इसमें रीजनल लेवल पे जो आपका मेडिटेरेनियन सी है उसमें कैसे शिप से, एयरक्राफ्ट से या लैंड बेस्ड कैसे पॉल्यूशन को रोका जाए उसकी बात की गई थी। ये बहुत रीजनल कन्वेंशन है, ये इंटरनेशनल कन्वेंशन है नहीं, ये रीजनल कन्वेंशन था तो इसकी ज़्यादा इम्पोर्टेंस है नहीं। बट इसके अंडर कहना चाहूँगा कि आप जान सकते हैं कि मारे नॉस्ट्रम कहते हैं रोमन में मेडिटेरेनियन सी को। अगर आपको हिस्ट्री का आंसर लिख रहे हो, मारे नॉस्ट्रम लिख देते हैं मेडिटेरेनियन सी में, तो एग्ज़ाम में खुश हो जाएगा, उसको लगेगा अच्छा आपको मालूम है। और अगर देखिए आंसर में यूज़ करना है तो देखिए, जैसे मैंने लिखा है कि इंडियन गवर्नमेंट क्या स्टेप लेती है पॉल्यूशन को रोकने के लिए और वर्ल्ड में किस तरीके से स्टेप्स लिए गए हैं पॉल्यूशन को रोकने को, तो उन दोनों के बीच कंट्रास्ट क्रिएट करने के लिए आप इसको यूज़ कर सकते हैं इफ़ यू वांट। इट्स नॉट वेरी इंपॉर्टेंट बट अगेन नॉलेज इज़ गुड ऑलवेज। वैसे बार्सिलोना कन्वेंशन से याद आया, बार्सिलोना इज़ नॉट द कैपिटल ऑफ स्पेन बट मैड्रिड इज़,
ठीक है, मैड्रिड है स्पेन का कैपिटल, याद रखिएगा। वैसे दिस नेक्स्ट वन इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, बॉर्न कन्वेंशन ऑफ 1979। हर तरीके के माइग्रेटरी स्पीसीज, जैसे कि ठंड में कहीं और जो उड़ के बर्ड्स चली जाती हैं, उनका कैसे कंजर्वेशन किया जाए, कोई एनिमल्स जो चले जाते हैं माइग्रेट करते हैं, वो सारी स्पीसीज के प्रोटेक्शन के लिए बॉर्न कन्वेंशन किया गया था। इसको फॉर्मली कहते हैं कंजर्वेशन ऑफ माइग्रेटरी स्पीसीज ऑफ वाइल्ड एनिमल्स, CMS कन्वेंशन भी कहते हैं इसे, ठीक है। और क्योंकि इंडिया CMS कॉन्फ्रेंस होस्ट करने वाली है 2020 में, तो इससे रिलेटेड कोई ना कोई क्वेश्चन आ सकता ज़रूर है। तो याद रखिएगा, बॉर्न कन्वेंशन माइग्रेटरी स्पीसीज से रिलेटेड हैं, उनके प्रोटेक्शन से रिलेटेड है। CMS कन्वेंशन इसको कहा जाता है, CMS कॉन्फ्रेंस इंडिया में होने वाला है 2020 में, इसको कंक्लूड किया गया था यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम के अंडर में। ऑलराइट, तो याद रखिएगा। ओके, नेक्स्ट वन इज मारपोल कन्वेंशन ऑफ 73 एंड 78। 1973 में भी हुआ था और 78 में भी हुआ था। देखिए, पिछली अभी आपने मरीन इकोसिस्टम को पॉल्यूशन और हार्मफुल सब्सटेंसेस से बचाने वाला एक कन्वेंशन पढ़ा था थोड़ी देर पहले ही, वो था लंदन कन्वेंशन ऑफ 1972, जिसको रिप्लेस किया गया था लंदन प्रोटोकॉल ऑफ 1996। LC 72 में कुछ चीज़ों पे बैन लगाया गया था और लंदन प्रोटोकॉल में उसको रिप्लेस करते हुए सारी चीज़ों पे बैन लगा दिया गया था। सिमिलर इज मारपोल कन्वेंशन, इसमें भी कुछ चीज़ों को बैन लगाया गया था, कुछ चीज़ों को कैसे यूज़ किया जाए या कैसे हार्मफुल सब्सटेंसेस को से बचाया जाए मरीन इकोसिस्टम को, उसकी बात की गई है। तो अगर मरीन इकोसिस्टम से रिलेटेड कोई भी आंसर आता है तो आप उसमें ये लिख सकते हैं, मारपोल कन्वेंशन और लंदन कन्वेंशन या लंदन प्रोटोकॉल, इन दोनों को साथ में लिखेंगे, आपके आंसर की मार्क्स गेटिंग एबिलिटी बढ़ जाएगी, ठीक है। ये डेवलप किया गया था इंटरनेशनल मैरिटाइम ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। अच्छा, अब 1980 तक के सारे कन्वेंशन जो कि इम्पॉर्टेंट थे वो अब डिस्कस हो चुके हैं। आप इस वीडियो को बार बार देख सकते हैं ताकि आप क्लियर हो जाएं सारे कन्वेंशन, कॉन्फ्रेंस या प्रोटोकॉल से। लेकिन एक और बात है कि मैं एक और वीडियो डालूंगा जिसमें क्विकली विद इन 1 to 2 minutes इस वीडियो में जो जो बातें बताई गई हैं, जो जो कुछ आपने सीखा है, उसको रिवाइज करवाऊंगा। तो अगर आप इसको देख चुके हैं और आप क्विकली रिवाइज करना चाहते हैं तो आप वो वीडियो हमारे Makimus.com YouTube चैनल पे देख सकते हैं। ऑलराइट, ओके, बिफोर एंडिंग दिस वीडियो आई विल बी पुटिंग अ क्वेश्चन इन फ्रंट ऑफ यू गाइस कि व्हाई, क्यों स्विट्जरलैंड में ही मेन मेन ऑर्गेनाइजेशंस के हेडक्वार्टर हैं और कहीं तो इतने हेडक्वार्टर नहीं है, लेकिन स्विट्जरलैंड में बहुत हैं, तो क्यों है? इसका आंसर मैं Part 2 में ज़रूर दूंगा, और अगर तब तक आप खुद पता लगा लेते हैं तो वेरी गुड, Part 2 ज़रूर देखिएगा। 1980 के बाद के सारे कॉन्फ्रेंसेस उसमें कवर हो जाएंगे, और क्विक रिवीजन वाला वीडियो भी मैं जल्दी ही अपलोड करूँगा। ओके, द फाइनल टिप बिफोर एंडिंग दिस वीडियो इज़ कि देखिए, अगर आप हिंदी में आंसर लिखने वाले हैं मेंस में, तो ये याद रखिएगा कि सिर्फ हिंदी के सोर्सेज पढ़ने से आपको उतनी अच्छी नॉलेज नहीं मिलेगी, अगर आप थोड़े बहुत इंग्लिश के सोर्सेज भी पढ़ते हैं तो। ये कहना कि मैं हिंदी मीडियम में पढ़ाऊँ मुझे इंग्लिश समझ में ही नहीं आने वाली है, उससे काम नहीं चलेगा। आप थोड़ा थोड़ा इंग्लिश को भी समझिए, इंग्लिश के सोर्सेज भी पढ़िए, तो उससे आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। आप पूरा नहीं समझ पाएंगे, लेकिन आप बहुत कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट समझ पाएंगे। जैसे कि मैं वीडियो बना रहा हूँ, मैं हिंदी में भी बना रहा हूँ, इंग्लिश में भी थोड़ा बहुत बोल रहा हूँ, तो अगर आप मेरे वीडियोज़ को ही सिर्फ सुनने लगेंगे तो एटलीस्ट आपको इंग्लिश थोड़ी बहुत समझ में आने लगेगी और उससे आपको बहुत कुछ मिलेगा सीखने को। और अगर आप इंग्लिश बोलते हैं और आपको लगता है कि 89 को हिंदी में क्या कहते हैं ये नहीं आता, तो ये भी गलत है। स्टार्ट लर्निंग बोथ द लैंग्वेजेस सो दैट यू आर मच मोर कॉन्फिडेंट, ठीक है। तो अब मुझे लगता है इस वीडियो का एंड करना चाहिए, इट हैज़ बीन अ लॉन्ग वीडियो, बट होप यू गाइज लाइक्ड इट। देखिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, मैं ये कहूँगा नहीं, आपका मन करता है आप प्लीज़ कीजिए, लेकिन हाँ, शेयर करने से फ़ायदा होगा क्योंकि नॉलेज इंक्रीजेज व्हेन यू शेयर इट। ऑलराइट, मैं भी शेयर कर रहा हूँ, आप भी शेयर कीजिए, देखिए फ़ायदा कहीं ना कहीं आपको मिलेगा ज़रूर। ऑलराइट, बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।